ये है सी ड्रैगन। सी ड्रैगन को हिंदी में समुद्री ड्रैगन कहते हैं। सी ड्रैगन यानी कि समुद्री ड्रैगन। नेक्स्ट है क्रैब। क्रैब को हिंदी में केकड़ा कहते हैं। क्रैब यानी कि केकड़ा। नेक्स्ट है जेलीफिश। जेलीफिश को हिंदी में जेलीफिश ही कहते हैं। जेलीफिश यानी कि जेलीफिश। नेक्स्ट है डॉल्फिन। डॉल्फिन को हिंदी में डॉल्फिन ही कहते हैं। डॉल्फिन यानी कि डॉल्फिन। नेक्स्ट है टर्टल। टर्टल को हिंदी में कछुआ कहते हैं। टर्टल यानी कि कछुआ। नेक्स्ट है ऑक्टोपस। ऑक्टोपस को हिंदी में ऑक्टोपस ही कहते हैं। ऑक्टोपस यानी कि ऑक्टोपस। नेक्स्ट है व्हेल। व्हेल को हिंदी में व्हेल ही कहते हैं। व्हेल यानी कि व्हेल। नेक्स्ट है ईल। ईल को हिंदी में बम मछली कहते हैं। ईल यानी कि बम मछली। नेक्स्ट है सील। सील को हिंदी में मुहार कहते हैं। सील यानी कि मुहार। नेक्स्ट है सी हॉर्स। सी हॉर्स को हिंदी में समुद्री घोड़े कहते हैं। सी हॉर्स यानी कि समुद्री घोड़े। नेक्स्ट है शार्क। शार्क को हिंदी में शार्क ही कहते हैं। शार्क यानी कि शार्क। नेक्स्ट है लॉबस्टर। लॉबस्टर को हिंदी में झींगा मछली कहते हैं। लॉबस्टर यानी कि झींगा मछली। नेक्स्ट है पेंगुइन। पेंगुइन को हिंदी में पेंगुइन ही कहते हैं। पेंगुइन यानी कि पेंगुइन। नेक्स्ट है श्रिम्प। श्रिम्प को हिंदी में झींगा कहते हैं। श्रिम्प यानी कि झींगा। नेक्स्ट है स्टिंगरे। स्टिंगरे को हिंदी में स्टिंगरे ही कहते हैं। स्टिंगरे यानी कि स्टिंगरे। नेक्स्ट है स्टारफिश। स्टारफिश को हिंदी में तारा मछली कहते हैं। स्टारफिश यानी कि तारा मछली। नेक्स्ट है स्नेल। स्नेल को हिंदी में घोंघा कहते हैं। स्नेल यानी कि घोंघा। नेक्स्ट है क्रोकोडाइल। क्रोकोडाइल को हिंदी में मगरमच्छ कहते हैं। क्रोकोडाइल यानी कि मगरमच्छ। नेक्स्ट है सी स्नेक। सी स्नेक को हिंदी में समुद्री सांप कहते हैं। सी स्नेक यानी कि समुद्री सांप। नेक्स्ट है फिश। फिश को हिंदी में मछली कहते हैं। फिश यानी कि मछली।